नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैर वफ़ियत से होंगे। आज हम बात करेंगे घुटनों से आवाज़ें आना, घुटनों का दर्द, घुटनों की सोजश और घुटनों से जोड़ों से आवाज़ें आना। इस पर हम बात करेंगे किस तहरीक में होता है। ये अक्सर उज़लाती तहरीक में होता है, जब जिस्म में खुश्की बढ़ जाए, रतूबात खुश्क हो जाए, मादे क्रिस्टल हो जाते हैं, जिसकी वजह से जोड़ों में सख्ती और तनाव पैदा हो जाता है, खुश्की पैदा हो जाती है, तो जोड़ों से आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं, जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है, जोड़ों में खिंचाव अकड़ाव शुरू हो जाता है। तो ये उज़लाती तहरीक में होता है। हम इसका इलाज गुद्दी तहरीक में करेंगे, जिससे इंशाअल्लाह जोड़ों की सोजश, जोड़ों का दर्द, जोड़ों से आवाज़ें आना, ये इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएगा। तो ये इसका इलाज अगर हम गुद्दी तहरीक गर्मी में करें तो इससे नरमी पैदा होगी, गर्मी से नरमी पैदा होती है, गर्मी तरी से जोड़ों में खुश्की दूर हो जाती है, तरी पैदा हो जाती है, रतूबात बढ़ जाती हैं। तो इसके लिए जो नुस्खा सबसे बेहतरीन है वो लिख लें आप। फल बकाइन गूदा गूदा फल बकाइन का 250 ग्राम लेना है, और बरगे नीम खुश्क 50 ग्राम लेने हैं। बरगे मदार जर्द आग के पत्ते खुश्क हुए वो आपने 30 ग्राम लेने हैं। धमासा बूटी उसका पाउडर 50 ग्राम लेना है। सक सिम्भलू 30 ग्राम। इनको बारीक पाउडर करके 500 mg का कैप्सूल भरें, दिन में 3 बार ताज़ा पानी के साथ खाएं या नीम गर्म दूध के साथ खाएं। इसके इस्तेमाल से जोड़ों का दर्द, जोड़ों से आवाज़ें आना, जोड़ों से खुश्की का ख़ात्मा हो जाएगा, खिंचाव अकड़ाव सख्ती ख़त्म हो जाएगी, सही मूवमेंट शुरू हो जाएगी। और ये नुस्खा बहुत अच्छा है, घर में तैयार होने वाला है, तो ये आप बनाएं और इस्तेमाल करें। वस्सलाम।